तो आज के इस बिल में हम 55,000 रुपीज़ के अंदर गेमिंग पीसी बिल्ड करेंगे। ये कॉफ़ी लेक बेस्ड पीसी बिल्ड होगा। प्रोसेसर के लिए हमने लिया है इंटेल कोर i5 8500। ये 6 कोर 6 थ्रेड वाला सीपीयू है। ये 14 नैनोमीटर के FinFET प्रोसेस में बनाया गया है। 9 MB इंटेल स्मार्ट कैश है। 2666 मेगाहर्ट्ज़ की मैक्सिमम रैम सपोर्ट करता है। मैक्सिमम 64 GB मेमोरी इसको सपोर्ट करता है। TDP 65 वाट और बेस क्लॉक 3 GHz और बूस्ट क्लॉक 4.1 GHz तक है। PCIe 3 वर्जन का है। गेमिंग में ये इंटेल 8400 से भी बेटर है और राइजन के सब प्रोसेसर को बीट करता है गेमिंग में। ये बेस्ट वैल्यू फॉर मनी प्रोसेसर है। ये इंटेल ऑप्टेन मेमोरी को भी सपोर्ट करता है। अब चलिए चलते हैं अगले कंपोनेंट की तरफ। रैम में हमने लिया है DDR4 कोर्सेयर का 2400 मेगाहर्ट्ज़ का रैम। इस रैम का सेट ये है कि ये ऑटोमेटिकली ओवरक्लॉक करा देता है क्योंकि इसमें XMP 2.0 है जो ऑटोमेटिकली ओवरक्लॉक करने में सक्षम होता है। ऑफलाइन में इस रैम का प्राइस 6000 तक का है। स्टोरेज में हमने लिया है Tegra 1TB 7200 RPM का हार्ड ड्राइव। इसका प्राइस 2800 तक का है। इन सब का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कैबिनेट है कॉर्सेयर 100R का। इसके फ्रंट में दो USB 3.0 का पोर्ट है और एक हेडफोन और एक माइक्रोफोन का भी पोर्ट है। कैबिनेट में 414 mm का ग्राफिक्स कार्ड हम लगा सकते हैं जो कि बहुत बड़ा ग्राफिक्स कार्ड हम लगा सकते हैं। इसमें हमें 5 फैन लगाने के लिए मिलता है, 2 टॉप में, 2 फ्रंट में और एक रेयर में। रेयर में प्री इंस्टॉल फैन हमें मिलता है। इस कैबिनेट का खास बात यह है कि इसका कूलिंग बहुत अच्छा है। ये मिड टावर कैबिनेट बहुत अच्छे प्राइस पॉइंट में हमें मिलता है एमडी कंप्यूटर में। इसका प्राइस 2750 है। एमपीएस में हमने लिया है कॉर्सेयर वर्सेस 450 वाट का पावर सप्लाई। ये पावर सप्लाई 80+ एफिशिएंट है। ये रिलायबल पावर सप्लाई 2300 का एमडी कंप्यूटर्स में है। आप इसे ऑफलाइन में 2000 के आसपास शायद होलसेल में आप इसे खरीद पाएंगे। कंपोनेंट्स का प्राइस थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो सकता है। इसके अंदर 120 mm का एक फैन है और SATA कनेक्टर, एक ATX कनेक्टर, 2 फ्लॉपी कनेक्टर, एक EPS कनेक्टर है। ये ATX फॉर्म फैक्टर का है। अगला कंपोनेंट है मदरबोर्ड। मदरबोर्ड में हमने लिया है Asus Prime B360 Plus। ये ATX मदरबोर्ड है। इस मदरबोर्ड में 2 USB 3.1 जनरेशन 2 का पोर्ट देखने को मिलता है। टाइप ए 4 USB 3.1 जनरेशन 1 का पोर्ट देखने को मिलता है, 2 बैक में और 2 फ्रंट में से USB 2.0 का पोर्ट भी इसमें है। डुअल M.2 है। 6 SATA 6 Gbps भी है हार्ड डिस्क के लिए। इसमें 2 PCIe 3.0 16 का पोर्ट है। उसके साथ 2 PCIe 3.0 1 का भी पोर्ट है और PCI का भी लैन हमें देखने को मिलता है। इस मदरबोर्ड में आप क्रॉसफायर एक्स भी कर सकते हैं। ये मदरबोर्ड 2666 मेगाहर्ट्ज़ तक का रैम को सपोर्ट करता है। आप इस मदरबोर्ड में 4 रैम लगा सकते हैं 64 GB तक का। यह मदरबोर्ड इंटेल ऑप्टेन मेमोरी को भी सपोर्ट करता है। इसके साथ आपको एक HDMI का पोर्ट, DVI-D का पोर्ट, RJ45 का पोर्ट भी आपको इसमें मिलता है। एमडी कंप्यूटर में ये मदरबोर्ड 9000 रुपये का मिलता है। ऑफलाइन में इससे अभी काफ़ी कम में भी आपको मिल सकता है। अगला और आखिरी कंपोनेंट है हमारा बिल का सबसे ताकतवर चीज़, वो है ग्राफिक्स कार्ड। हमने इस बिल के लिए ग्राफिक्स कार्ड लिया है GeForce GTX 1050Ti Zotac का OC एडिशन। इसका प्राइस 15,600 एमडी कंप्यूटर्स में है।
इस ग्राफिक्स कार्ड में आपको जोटा के तरफ से 3 साल और 2 साल यानी कि पूरा 5 साल तक का वारंटी मिलता है। इस ग्राफिक्स कार्ड का बेस क्लॉक है 1392 मेगाहर्ट्ज, बूस्ट क्लॉक है 1506 मेगाहर्ट्ज और मेमोरी क्लॉक 7000 मेगाहर्ट्ज तक का है। इसका CUDA कोर 768 है और TDP 75 वाट है। GTX 1050 Ti 4GB DDR5 का मेमोरी के साथ आता है। इसका मेमोरी इंटरफेरेंस 128 बिट का है। ये डायरेक्टX 12 और OpenGL 4.5 को सपोर्ट करता है। उसके साथ आपको मिलता है एक डिस्प्ले पोर्ट, एक HDMI पोर्ट 2.0, डुअल लिंक DVI पोर्ट। आप इसको ट्रिपल मॉनिटर सेटअप में भी आपको इस्तेमाल कर सकता है और इसमें डुअल फैन है क्योंकि ये OC एडिशन है। ये एक बहुत अच्छा ग्राफिक्स कार्ड है। इससे आप 45 से 60 FPS तक का अल्ट्रा सेटिंग में आप गेम खेल सकते हैं, मॉडर्न AAA टाइटल्स गेम। कुछ गेम आपको इसमें हाई सेटिंग में भी खेलना पड़ सकता है, जो बहुत ज़्यादा ही हेवी गेम है। इस पूरा बिल्ड में आपका बजट 56,000 के आसपास में चला जाता है। आप अगर इसको ऑफलाइन में खरीदते हैं तब आपका बजट 52,000 भी हो सकता है और 60,000 भी हो सकता है। इसकी कोई गारंटी नहीं है। इन कंपोनेंट का प्राइस ऊपर नीचे भी हो सकता है। आशा करता हूँ इस वीडियो आपको बहुत पसंद आया, और अगर पसंद आया तो लाइक मार देना, और अगर ऐसे ही वीडियो आपको चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो आज के लिए इतना ही, चलता हूँ, बाय। और कुछ गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर देना और कमेंट में बता देना।